ये गड्डी बर्गर पे ये लगे खी ही है हैं क्या लगी है क्या दी किन्ना खून निकली है तो कड्डी के सिंह हैं क्या ने कड्डी वो क्या ला हैं अच्छा हाँ क्या सुबह 5 या 7 बजे स्टार्ट होगी तैयार होना मैं सो रहा हो भी है चले गए चले गए नहीं मतलब अभी खाना बना रहे ना अच्छा तो फिर चल जाना हम कर ले बस ठीक है ठीक ठाक तो हाँ जी गाइस मैं सो गया था सुबह काफ़ी ज़्यादा नींद लग रही थी भाई बहुत ज़्यादा नींद लग रही थी तो सो गया सो के अभी उठे हैं अभी फ़िलहाल टाइम हो रहा है 12 बज रहे हैं तो साक्षी भी घर पे नहीं है साक्षी भी कहीं गई हुई है अपनी मम्मी डैडी के घर में छुट्टियां काटने के लिए गर्मी की तो अभी मम्मी है डैडी है घर पे तो मम्मी पहले वाली मेरे इससे पहले वाली वीडियो देखी होगी ब्लॉग मोटो ब्लॉग तो कैसा लगा भाई कमेंट करना वीडियो में कैसा नहीं। तो गाइस हम जा रहे हैं अभी सिटी में मेरे को काम है क्योंकि टायर हो गया इसका ख़राब क्योंकि बहुत सारे पंचर लग गए हैं इसको घिस गया ज़्यादा तो मैंने सोचा चलो यार टायर चेंज करवा लेते हैं तो टायर चेंज करवा जा रहे हैं देखते हैं आज संडे है शॉप भी नहीं खुली है या नहीं खुली है तो एक ट्राई तो करना ही पड़ेगा ना खुली हमारा टाइगर इधर सो रहा है गर्मी लग रही है इसको। चलो फिर गाइस करते हैं अपनी ब्लैक पैंथर को स्टार्ट। और ठीक है बस ठीक है और इतनी ये ना उठा वो बाहर है काके जाना अब तो मैं चल रहा है काम दोस्तों ठंडा है पानी दे और पानी पिला के यार पानी पिला गर्मी तो पानी हां ठंडा नहीं पानी दे नॉर्मल पानी दे फ्रिज वाला नहीं पींदा नॉर्मल पानी ठीक है और मौसम ठंडा में तो आने अच्छा एसी ये ना अच्छा इकड़ा एसी विंडो एसी कूल आता है ये मुरा को जा दोस्ती चलता है हां हां ये सही है यार ये सही है और है
ना ना वो सही है नींबू का पूरा बाकी समान है है नहीं नींबू कर सिर्फ हां इसमें पानी नींबू तो इन्हें बनाया कि नमक नहीं होता कुछ मैं मिक्स पूरा लगा कर हाँ ये गुट्टी का बोले इधर गाइस टायर ये केड़ा एमआरएफ ये एमआरएफ दे नहीं एमआरएफ दा कोड़े एमआरएफ हाँ एमआरएफ दा ये सीट दा। सीट दा ये रिलैक्स दा ये टीवीएस दा टीवीएस दा भी सही लगा यार सही है ये वाला ये चार गया था ये चार रन हुआ टायर किया हमने ये वाला चूज टीवीएस का किन्ने यार किलोमीटर पर वो होंदा है मतलब डैमेज हैं ना भैया अभी भैया ने पूछा कि सवा तक कितने किलोमीटर पर हो गए ये हाँ वो 13,000 चली है 13-14,000 नहीं चलता ये कुछ मैं कितने किलोमीटर पर चलो 13,000 हो ही जाएगा हां हो ये जा चलेंगे हैं ये जा चलेंगे उन केरे बना ये सही लगा यार मैं ठीक है था हाँ तू सुना मतलब टीवीएस करना नहीं ना बच जाए चार रन आई है कन्ना ने वो ये चक्कर है ना जगह सो इन्ना झाड़ा ते नहीं भी किन्ना है ये किन्ना है 120 किन्ना है साइज दा हां 120 है मगर थोड़ा चौड़ा लगा है नहीं नहीं ये भाई ने रखता है ना बराबर अच्छा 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 जिले जो कटना प्लास्टिक फिर वो अच्छा अच्छा किन्ने का किन्ने रेट का ये भी 2600 का 2600 बैग ऊपर ये लैस लूस फिटिंग करना है भी अंदर का ध्यान वो कोई बंदा आएगा ना ले केड़ा तू तो मैकेनिक है टीवीएस ਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ ਗੱਡੀ ਗੁੱਡੀ ਵਿੱਚ ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਓਕੇ ਇਹ ਗੱਡੀ ਇਹ ਲੈਣੀ ਹੈ ਬਸ ਇਹ ਲੈਣੀ ਹੈ ਬਸ ਲੈ ਲੈ ਨਹੀਂ ਬਸ ਨਹੀਂ ਲੈ ਰਿਹਾ ਗਾਇਸ खोलना पड़ा क्योंकि डबल सेंसर ने ऊपर डिस्क भी लगी थी भाई क्या बन गया पैंचर लगी है तो पैंचर वाइट वाइट की कलर की टेपिंग होती है क्यों होती पेंट होंगे रखिए फरा क्या अभी रोटी लग रोटी तो चैन जा रोटी लग चैन आ थोड़ा लग्गा थोड़ा उच्चा होई गया हाइट भी होई है क्या ना थोड़ा टाइट हुई लगा हां आहो इसने वो आईडिया पुराने हैं ये स्प्रे करने की ब्रेक मारी दिख रहा ठीक है उन्हें चक करा स्टैंड बड़ा थल्ला चली जंदा यार निक्का स्टैंड है कन्नै मैं उच्चा करवा दा ना हाँ अस गर्म पानी नहीं पी सकते जो गर्म पानी पीते नहीं चक्कर आना शुरू हो जाते ये फौजी बंदे ना ये गर्म पीते हैं
ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਠੰਡਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਹਨੇ ਗਰਮ ਪਾਣੀ ਰੱਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਨਾ ਟਾਈਟ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨੇ ਗਰਮ ਪਾਣੀ ਰੱਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਮਾਂ ਗਰਮ ਪਾਣੀ ਪੀਤਾ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰਾ ਭੈਣ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੱਕਰਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈਆਂ ਬਿੱਟੀ ਲੋਈ ਇਹ ਕੀ ਹੋਇਆ ਬੜੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ 2600 ਕਸਮ ਆ ਰਿਹਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਰਿਲੈਕਸੋ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਟਾਇਰ ਸੀ ਰਿਲੈਕਸੋ ਆ ਨਾ नहीं ये सीधे है ना TVS TVS ਦਾ ਪਾ ठीक है TVS ਗਲਪੋ ਦਾ ਦੁਆ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਸਕੂਟੀ ਪੈ ਰਿਹਾ ਨਾ नहीं ठीक है चलना मोटर को ਮੜਕਾ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਇਹਨੇ ਬਾਹਰ ਉਹਦਾ ਬਾਪੂ ਬੈਠਾ वो ਤਾਂ ਉਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਂਦਾ ਉਹਨੇ ਬੱਲੋੜੇ ਨੇ ਕਰਦੇ ਤਰੱਕੀ ਕਰਦੇ ਕੁੜੀ ਉਹ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਕਿਹੜੇ ਪਹਿਲਵਾਨ ਦੇ ਕੁੜੀ ਕੋਣ ਖਾ ਗਰਮੀ ਦਾ ਦਿਨ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ वो पूरी नहीं मतलब ना खाइए गया कि वो नहीं कंफर्टेबल नहीं पूरी यार कोई पत्ती ना तो दांत दम ਹੈ आपकी भी जो दिखती है ਆਹ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਜੰਮੂ ਨਾਲ ਲਵੇ भाई प्लेट जी ये खाने की ਮੈਂ ਚੱਲ ਕੇ ਕੋਲ ਪੰਜਾਬ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਲਈ ਆਏਗੇ हाँ जल्दी 2 दिन है मेरे रुपये दो 6 निकल रहा सीधे अमृतसर गोल्डन टेंपल हाँ आशु भी होता है सामने रुकना ਉੱਥੋਂ ਕਿੱਥੇ ਰੁਕਣ ਦੇਣਾ ਉਹਨੇ हाँ बाहर किधर लोगे तो हाँ जी हमारी आ गई लच्छे वाली कुल्फी चलो उठ जाएंगे वो मंदिर नहीं जरा उसका सही व्यू सामने अच्छा अच्छा वो जरा मंदिर है क्या बालाजी टेंपल हाँ इस बाइक को बाइक चलाने के लिए मैं तो भाई थक गया हूँ बाइक चला चला के थक गया लाग तो खोल पहले भाई अगर आप कभी जम्मू के परेड मार्केट की गलियों में घुसे हो तो आप समझ जाओगे यहां से निकलना मतलब एक चैलेंज नहीं, फुल मिशन इम्पॉसिबल है। गर्मी तो है आनी चैन देखे क्या करा हाँ अच्छा अच्छा वो मैं खादे हुए यार हाँ मैं उधर बड़े बार खादे हुए पकौड़े भल्ले बड़ा कुछ होंगे मंदिर का हनुमान का मंदिर है वो बड़े फेमस है तो हाँ जी सिटी से हम जो भी काम था वो कर लिया मगर एक दो काम नहीं हुआ क्योंकि आज था संडे तो इसलिए काम नहीं हुआ। बाइक का टायर हमने डलवा लिया जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट था तो टायर बढ़िया मिल गया। TVS का टायर डलवाया हमने इसलिए मैंने TVS का ले लिया तो बढ़िया ग्रिप अच्छा है। ऑफ रोडिंग वाला टायर डलवाया देखा होगा आपने वीडियो में। तो अभी चलो फिर मिलते हैं खाना खा के। तो चलो फिर हाँ जी गाइस हैंड करते हैं ब्लॉग का। तो मैं अभी जा रहा हूँ। ओके फिर बाय बाय, कल मिलते हैं। अगर टाइम मिला तो बनाएंगे ब्लॉग, अगर नहीं मिला तो नहीं बनाएंगे। ओके फिर बाय बाय।